नमस्ते, आदाब, गुड आफ्टरनून, गुड इवनिंग एंड गुड मॉर्निंग फॉर एवरीवन हु आर जॉइनिंग फ्रॉम डिफरेंट पार्ट्स ऑफ द कंट्री इन इंडिया एंड अब्रॉड. वेलकम टू कलिंग लिटरेरी फेस्टिवल भाव संवाद. सो भाव इज इमोशन, संवाद इज डायलॉग. सो द डायलॉग बिटवीन पीपल हु फील, राइट, सिंग, परफॉर्म एंड शेयर. So, I remember William Wordsworth saying one time that everyone is a poet at heart, but that's a different matter. Everyone doesn't write. So here we have a galaxy of poets, writers, activists, humanitarians, academics coming together from Jammu and Kashmir and Kashmir Valley, where they are bringing messages of love, messages of brotherhood, messages of unity, togetherness, and sharing their lived experience with us. KLA Bhav Sambad is an extension of Kalinga Literary Festival's online platform, where we have reached out to more than 10 million viewers in the last 1 year or so across the world. Recently, readers and viewers will be happy to know that Kalinga Literary Festival during the COVID times has done this exceptional achievement of reaching out to several regional languages, literature, culture, and art platforms, and invited several writers to interact with us in several such languages without barrier. Hindi and English have not been the barriers. The Bhav Sambad we are meeting today after the successful completion of the 8th edition of KLF face-to-face edition in 2021 in Bhubaneswar, which brought in several national and international well-known speakers, authors, writers, and the most important part was a very brilliant delegation from Jammu and Kashmir also represented the state in Kalinga Literary Festival with their history, with their brotherhood, with their language, with their love, and with the message of partnership that and message of mutual understanding, they made history in Odisha. Maybe first time ever such a festival of a national repute creates a platform where people have been looking at these young dynamic voices from the valley and keen to learn more about them. So in that context, this KLA Bhav Sambad have been organized. So today we have several such bright young minds here who are going to take us forward through their recitation. And some of the recitations will also be translated into Hindi and English. And we want all our poets who are here to bring their best, whatever they have written or whatever they have felt, to the podium. And I would like to give a brief introduction about whoever they have actually have arrived. A few more are about to join. So first of all, I would like to introduce in one line Dr. Haleem, who will be joining soon. Dr. Haleem is a senior writer, poet, author, and thinker, who is also a scholar from the Valley, who has written several such books. And I have had the opportunity to interact with him several times. And he's keen to take forward this mission of Kalinga Literary Festival and Kashmir together. So may I introduce our next panel of poets, Masroor Muzaffar, who is a Yuba Puraskar Sahitya Academy National Award winner, PhD research scholar at Aligarh Muslim University. I had the fortune to meet him at Kalinga Literary Festival. Very dynamic, energetic, and poet who is here today. And also he's someone who is organizing this voice of poets together. Sagar Sarfarajji, the prominent voice of Kashmir, and Nisar Azam, Yuva Puraskar National Awardee,
famous poet of Kashmir, Riaz Rabani, young famous poet of Kashmir, Siesta Akhtar, famous poet from Kashmir, Maisar Nasad, young voice of Kashmir, Tanbir Ahmad Rishi, Tanbir Kashmir, is an emerging and young poet of Kashmir, research scholar at AMU as well. So this is a brief introduction about them. They have been into the business of writing and sharing their feelings with everyone. So thank you. May I start with Masroor Muzaffar to take the session forward with his poem. Over to you. Thank you so much, Kamla sir. It's really an honor for us to be the part of this event. So let us start. I would like to recite a couple of ghazals here into this recitation session. The ghazal hund matla chho kem shok parus os sabz vari phala sheen kem shok parus os sabz vari phala sheen pai laj ne yohs kahind rihil khof gala sheen bujh maaje kuthas mansh kara tur pareshan bujh maaje kuthas mansh kara tur pareshan avlad ch pardes achan shok mala sheen tishar chu vanwan yavuk tam yibo siri brahman mans vanwan yavuk tam yibo siri brahman mans kusnar wuchun az tihis mansh gala sheen shaista tu kuri pan mic ban vanwan yavuk tam yibo siri brahman mans kusnar wuchun az tihis mansh kala sheen got gats tu wuchnav katen khik udurpan kut gats tu wuchnav katen khik udurpan prathtay wujudas ch chawa pasi wala sheen tumakta chu chol dur sirhul taaf thavit daag mesinas chol dur sirhul taaf thavit daag mesinas masroor achan wain me fakat khub dala sheen بی کینگ غزلہ ہند کی شعر کہ بہارس منز فری یل زہ چہ ہر دن واو خط لکھ زم بہارس منز فری یل زہ چہ ہر دن واو خط لکھ زم یتھی چشمن گسی جاری اشک دریاو خط لکھ زم تشار چھو ونی کس کیا چہ چشمن تل یوان چھی ساس بد عاشق ونی کس کیا ژے چشمن تل یوان چھی ساس بد عاشق وہ گو سینس اگر نون درائی میونی ناو خط لکھ زم تشار چھو چھ ممکن رات پہرن منز کری گنگل چھ میونی لور چھ ممکن رات پہرن منز کری گنگل چھ میونی لول اگر مشکل گسی چھورن امارک تاو خط لکھ زم تشار چھو پتہ چھم سبز زارس چھک پھلان چھی پرتھ پدس از پوش پتہ چھم سبز زارس چھک پل پھلان چھی پرتھ پدس از پوش پگہ زن یاو نک آنگن بنی صحرا خط لکھ زن تو مکتا چھو بہت مسرور چھس گمسم وچھاں آساں وطن چانن بہت مسرور چھس گمسم وچھاں آساں وطن چانن اگر چت زہ دلک ددون کری تل تراو خط لکھ زم تو آخری غزل نژنگ گہ نگر پکن نکاروان صدا یپ نژنگ گہ نگر پکن نکاروان صدا یپ وچھان چکن زنوی سیکل پکان نکہ اکھا یپ تشار چھو نہ گل بہار یاسمین نرگسی نہ کہ گلاب نہ گل بہار یاسمین نرگسی نہ کہ گلاب نہ پوش نول جل کمر نہ شوگ بلبلا یپر تشار چھو گڈر مسافرن پکن تو یور یون و گس پگہ گڈر مسافرن پکن تو یور یون و گس پگہ زرن تمن چھ تاپ چنڈ شانشلد ہوا یپری
شار چھُ سیاہ گُبٲرۍ رٲچھ در تھووُکھ یَنَے سُہ آنٛگنَن سیاہ گُبٲرۍ رٲچھ در تھووُکھ یَنَے سُہ آنٛگنَن دَزان دٔرچہِ دارِ پٮ۪ٹھ چھِ تَن پٮ۪ٹھ شمع یَپٲرۍ تُشار چھُ ژےٚ قدمہٕ قدمہٕ سایہِ بان تہٕ ناگہٕ ترٛیش آیہِ تَن ژےٚ قدمہٕ قدمہٕ سایہِ بان تہٕ ناگہٕ ترٛیش آیہِ تَن مےٚ پرٛٮ۪تھ پٔدِس زَرُن پٮ۪وان چھُ خوفہِ کربلا یَپٲرۍ تُشار چھُ یہِ چھُنہٕ سُہ وَتھ نَژان ژٕ بوکھ بے فِکِر نٮ۪صٕب شَبَن یہِ چھُنہٕ سُہ وَتھ نَژان ژٕ بوکھ بے فِکِر نٮ۪صٕب شَبَن کَران عذاب شامہٕ پٔتۍ پَکُن وٕ مُظفرا یَپٲرۍ نہٕ ژٲنۍ گاہ نہٕ گُرۍ پَکُن نہٕ کاروان سدا یَپٲرۍ وٕچھان چھُ کُن زُنُے سیٚکُل پَکان نہٕ کانٛہہ اَکھا یَپٲرۍ شُکریہ تھینک یوٗ سو مَچ سَر Thank you so much, Masroor. I couldn't get understand the basic foundation of kya aap kehna chahte hain usme. To hum later aayenge aapke paas. Aap agar thoda usko thoda ek do line mein summarize karenge. Aap jaise sabko pata hai ki session ka thoda background jo hai wo hai ki hamare valley mein Jammu mein jo mysticism ka literature mein impact raha hai, chahe wo Sufi tradition ho, Saivai tradition ho, Lal Dith ke tradition ho, Nand Rishi ke tradition ho, Hawa Khatun ke tradition ho, kafi traditions ikatthe milke aaye hain aur ye unique hai world mein ki aisa tradition milke ek literary matlab ab Rishi tradition paida kar diya ki uske andar Sufism ka hai aur Saivai ka philosophy hai aur aise philosophy ke andar aise बेहतरीन लिटरेचर पैदा हुए पिछले हजारों साल में. तो उसका एक हम क्योंकि मिस्टिसिज्म जो है ऐसा नहीं है सिर्फ सिर्फ भगवान की खोज में है मतलब या ईश्वर की खोज में है. मिस्टिसिज्म यह है कि उस भगवान को हर जगह देख पाना मतलब अपने भाइयों में बहनों में संसार में पेड़ों में हर जगह देख पाना और उसको उसी तरह से ट्रीट करना कि उनका ही है सारा तो सारा संसार वो वहां इसलिए मिस्टिसिज्म हैड अ फिलोसॉफिकल स्पिरिचुअल कंटेंट इट हैड आल्सो सोशल कंटेंट कि हाउ वी ट्रीट ईच अदर हाउ वी लव ईच अदर. तो ये दिल की जो ख्वाहिशें हैं बातें हैं समझ हैं और अनुभूति जो है वो भी मिस्टिसिज्म और स्पिरिचुअलिटी के द्वारा भी परिप्रकाश होता है. तो मसरूर साहब आपके पास और एक मिनट है अगर आप इसको जैसे आपने जो तीन गजलें पढ़ी उसको थोड़ा अगर हमारे दर्शकों के लिए कुछ कह सकते हैं इसका क्या मतलब समरी क्या था. Sir, actually, the first ghazal which I recite here is all about the Sunu of Kashmir. So I have tried to, you know, put into the paper the different shades of Sunu. And the other two ghazals, it's actually my personal experiences regarding my life and the social activities and the society. And overall, I can say that there was different colors, you know, collectively in these couple of cousins. Thank you so much. And मतलब लेखन और पठन का काम ही है कि डिफरेंट कलर जो है वो इकट्ठे आ जाते हैं. तो फिर हम रिक्वेस्ट करेंगे रियाज रबानी जी को कि यू टेक इट फॉरवर्ड फ्रॉम देयर. वी विल कम बैक टू एवरीवन वन बाय वन. रियाज रबानी जी म्यूट है. आपका ऑडियो म्यूट है जी. सर सबसे पहले मैं केएलएफ और कमला सर आपका बहुत बहुत शुक्रिया अदा करना चाहूंगा कि आपने हमें इस काबिल समझा. तो चनाचे सोफीज़म की बात चली तो मुझे लगा कि मुझे एक नातिया नज़म पेश करनी चाहिए. सबसे पहले ये कश्मीरी में है जिसका अनुमान है कि मेरी पसंदीदा नज़म भी है कि अति लखाब नातच अखरुबई یمن فکرن خیالن دور ترٲوِتھ گوٚژھُم ان مول اچھرن ہُنٛد امبارا تہٕ سۄنہٕرۍ میٖل گٔژھ آسٕنۍ بدس مےٚ قلم گوٚژھ نوٗرٕ بُرتُے ہرِ مےٚ واتُن تہٕ کاغذ أترِ ہُنٛد پیمان آسُن زبان گٔژھ میٖٹھ آسٕنۍ ماچھ ملوِتھ لفظ بے معنی گٔژھ بامانہِ سپدٕنۍ شبس گوٚژھ نوٗرٕ نبکُے گاش آسُن بہٕ نیرٕ ہا لُپت گژھٕ ہا جایہِ تنہا أچھن گوٚژھ اوٚش بدن لرزیٖدٕ آسُن مےٚ گوٚژھ دیٖدن فخت نادیٖدٕ آسُن بِلالٕنۍ لے اُویسٕنۍ دگ بہٕ رٹہا زُنوٗنُن جوش گوٚژھ عشقس مےٚ آسُن
मे गुज जामी तो सादी सत आसुन खयालन नाद गुस अनवान आसुन मगर लोर मे गुस हसान आसुन अति लिखा बो नातच अखरुबई अति लिखा बो नातच अखरुबई। अब एक गजल पेश खिदमत है कि शीश मकानस शुभ न थावन दुश्मन रच, शीश मकानस शुभ न थावन दुश्मन रच, हाल च करजम पानी पन्न चश्मन रच, तो हस कर कर पक वच्छी बारिज कंड वथरित, हस कर कर पक वच्छी बारिज कंड वथरित, दई चित करने पानी नोजुक कदमन रच, तो शेर के तह तेज यमच आज हवावस यी तूफान, तह तेज यमच आज हवावस यी तूफान, वाय खुदाया कर कचा वन बरगन रच, तो शेर के शीन तूफानस मंच फसोमुत रंग बुलबुल, शीन तूफानस मंच फसोमुत रंग बुलबुल, क्रहनन कावन आज तामत कर गामन रच, तो शेर के नंग यम गमत चंग हेत फेरा शहरो गाम, नंग यम गमत चंग हेत फेरा शहरो गाम, सोरी मुशरित बाजिर मंज कर जामन रच, तो नजद वनस पे मजनून थो लेखित द्राव, नजद वनस पे मजनून थो लेखित द्राव, लली च करजम पन्न प्रानन वादन रच, तो दोहल पोशा तोति दिलस तस्कीन रियाज, दोहल पोशा तोति दिलस तस्कीन रियाज, खोचान छुस यत बस्ती कर को शामन रच, शीश मकानस शुभ न थावन दुश्मन रच, हाल च करजम पानी पन्न चश्मन रच, तो बेक एक गजल हिंद के शेर के वरान दिलस रूद न हमसाई मुसाफिर, वरान दिलस रूद न हमसाई मुसाफिर, हैरान अछन ताम फकत आई मुसाफिर, तो खसलत अमिस हरद हवा वच बचावुख, खसलत अमिस हरद हवा वच बचावुख, मौसूम गुलन खतर छु पुचनाई मुसाफिर, क्या ताम सपुद रू क्या ताम सपुद रो अमिस ताप अछन हुंद, क्या ताम सपुद रो अमिस ताप अछन हुंद, हारा तवई डोट छु बेवाई मुसाफिर, तो लग लग वाव गलन खा लग वाव गलन खाब यमिस यवन बहारक, सागर भाई लग वाव गलन खाब यमिस यवन बहारक, प्रसमस में चुको शक्त दपुन वाई मुसाफिर, क्युत शोर यकम खाब मला बाक छटा लुख, क्युत शोर यकम खाब क्युत शोर यकम खाक मला बाक छटा लुख, बशकीन कतिक ऐस तो को द्राय मुसाफिर, नई शहर सुकून न लगा गाम अमिस दिल, नई शहर सुकून न लगा गाम अमिस दिल, रोजा छुमा वन तक जाय मुसाफिर, तो बेताब रियाजो च करी खाब वनच कल, बेताब रियाजो च करी खाब वनच कल, वोथ कर च सखर यार जि सखराई मुसाफिर, तो आखरस पे अख लकट नजम अख के खरीदार न कह अमुक उनवान, वस द्रस तयस पे वस द्रस तयस पे दुकानदारो दुकान सजेमित, वस द्रस तयस पे दुकानदारो दुकान सजेमित, रेड़ वल क्रेक दीदी पन्नस मालस खरीदार छाना, रेड़ वल क्रेक दीदी पन्नस मालस खरीदार छाना, पोज लुख हवा तो कना मित वस मित वर्च अख वंस पनुन खंड फुट वजूद हेत बाजरस मज प्रारा, पोज कह चुन मे कुन निगाह ते करा। शुक्रिया। थैंक यू रियाज साहब, अभी तो लगता है कश्मीरी सीखना ही पड़ेगा। जी तो आप अगर थोड़ा सा उसमें क्या था, उसमें मैसेज क्या था जो आप कहना चाहते थे? सर मेरे दोस्त बैठे हैं निसार आजम साहब, अगर आप इनको मौका दें तो ये समराइज कर सकेंगे। ठीक है, अच्छा ठीक है जी, आप ओवर टू निसार हसन जी। पहले सबसे पहले कमला जी
आपका और केएलएफ का आभार व्यक्त करता हूं। अगर आपकी अनुमति हो तो मैं जो इन्होंने अभी कविता पढ़ी उसका मैं अनुवाद पढ़ूं। बिल्कुल बिल्कुल धन्यवाद। चहल पहल पूरे जोबन पर है, दुकानदारों ने अपनी दुकानें सजाई हैं, ठेले वाले चिल्ला चिल्ला कर अपने माल के लिए ग्राहकों को आकर्षित कर रहे हैं। मैं भी एक युग से अपना टूटा फूटा अस्तित्व लिए बाजार में खड़ा हूं, परंतु कोई मेरी और देखना भी गवारा नहीं करता। धन्यवाद। इसमें तो एक ऐसे ऐसे उन्होंने इसी तरीके से बढ़िया मिस्टिसिज्म को प्रायर सोशल लाइफ में कैसे ले आए, मिस्टिसिज्म में स्पिरिचुअलिटी में क्या कहते हैं एग्जैक्टली कि जो माया है, जो संसारिक माया है, मुझे माने मेरे को बंधन में रखता है, और मैं जब आवाज दे रहा हूं कि मुझे कोई सुने, माया के बाहर जाऊं, इस हल चहल पहल से बाहर बिल्कुल जाऊं, तब कोई मुझे आवाज दे, मैं उधर जाऊं, वो मेरी आवाज सुन नहीं पा रहे हैं। तो इस सुन तरीके नहीं से जो पा रहा है। मिस्टिसिज्म को आपने प्रैक्टिकल लाइफ में लाए, बहुत अच्छा लगा उसको जान के कि ये तो व्यक्तिगत जीवन में आपने उसको ढाला, और व्यक्तिगत जिंदगी की जो भी अनुभूति है उसको आपने शब्दों में पिरोया। थैंक यू। तो हम अब तनवीर कश्मीरी जी को बुलाएंगे कि आप अपना पोएम रखे, पोएट्री रखे, और अगर उसमें थोड़ा सा मैसेज हो उसको ट्रांसलेट करके भी बताएं, और आप अनम्यूट करके कभी कभी वाह वाह भी कह सकते हैं कि आप अपने दोस्तों को उनका एनकरेजमेंट भी कर सकते हैं। शुक्रिया केएलएफ, शुक्रिया कमला दास सर। गजल छ पेश खदमत। छु रुद श्रेहत नागराद आब कुलत आबशार, माँ छु रुद श्रेहत नागराद आब कुलत आबशार, अजब छु म्योन वश ते कुर अज आमतावो दागदार, अजब छु वाह म्योन वश ते क्या कुर अज शायर है, क्या आमतावो शायर, दागदार, बहुत खूब। गुलाब म्याने ब्रांद पुक मुशुक छुटुंत तेज द्राव, गुलाब म्याने ब्रांद पुक मुशुक छुटुंत तेज द्राव, ये तजली छे प्रच हिस मनस थवा में बेकरार, बापा बेकर। वाह वाह वाह, बहुत सुख खूब, काकु बहुत खूब। दीन गौ बहन खबर कतन खटत सुरूद, सुख काकु दीन गौ खटित बहन खबर कतन खटित सुरूद, सुरूद, अगर सु जहाँ ते अथियम चलन में न्याय बेशुमार, हाय हाय हाय, क्या बात सु काकु दीन गौ बहन खबर कतन खटित सुरूद, अगर सु जहाँ ते अथियम चलन में न्याय बेशुमार। न्याय बेशुमार, मामा वाह वाह क्या बात है। मे प्यो दुहाई सफर करुन वुजार अनगिटिस अंदर, हाय हाय हाय, मे प्यो दुहाई सफर करुन वुजार अनगिटिस अंदर, तो म्याने मुख जहिन ते कुर्न जून रचो इंतजार, तो म्याने बहुत मुख जहिन ते खूब, कुर्न जून रचो इंतजार, न जून गाह न तार कई न चंग जिस शे गाश मुख, न जून गाह न तार की न चंग जिस शे गाश मुख, वो गुस्न यथ गिटिस अंदर चलुन में हथ का खून खार, वाह व गुस्न यथ गिटिस अंदर चलुन में हथ का वाह खून खार, वाह, अगर बहुत सवाल खूब बहुत करी खूब। करी मैं तिमन कह जवाब दूत, अगर सवाल करी करी मैं तिमन कह जवाब दूत, मे पे जवाब मंगन मुख तमिस करुन वजार पार। वाह तो बे गजल हिंद के शार, इरशाद। ताप सिकिलिस मंज बु छुस ददसल मगर, ताप सिकिलिस मंज बु छुस ददसल मगर, चानि वसलिच कोल मे गर हमरावि त्रेश, बाबा आन बे पढ़ो खानस ताप सिकिलिस मंज बु छुस ददसल मगर, चानि वसलिच कोल मे गर हमरावि त्रेश, अन खानस मंज पनुन तस्वीर वुच, अन खानस मंज पनुन तस्वीर वुच, अदननी कोत वोत मुच्छुख क्या चपेश, वाह वाह वाह,
द्राव कुंजुन बेस अज्रोदाद हेत, द्राव कुंजुन बेस अज्रोदाद हेत, नल छुन छुनमुच बेरत देव खेश। द्राव कुंजुन बेस अज्रोदाद हेत, नल छुन छुनमुच बेरत देव खेश। शीन दरिया सत समंदर चावनो, शीन दरिया सत समंदर चावनो, तोत चुलमा तत अलाव जा सुतेश। शुक्रिया। बहुत थैंक यू तनवीर जी। और इसका थोड़ा अगर कुछ मतलब बिल्कुल नटशल में नहीं कह सकते हैं कि क्योंकि हर एक शेर अलग अलग तजुर्बा, हर एक शेर में अलग अलग तजुर्बा होता है। कुछ शेरों का मैं तर्जुमा यहाँ पे करूंगा। गुलाब म्याने ब्रांद पुक मुशुक छुटुन तीस द्राव, गुलाब मेरे आंगन से गुजरा, मेरे बरामदे से गुजरा और फ्रेग्रेंस छोड़ी और जल्दी भाग गया। तो ये जो ताजली है मुझे हर लम्हे में बेकरार रखती है। तो दूसरे एक शेर है, मैं प्यो दुहाई सफर करुन वुजार एनिगेटिस अंदर, मुझे हर रोज अंधेरे में सफर करना पड़ा, तो मेरे लिए कभी मूनी नाइटस ने इंतजार नहीं किया। शुक्रिया। थैंक यू, बहुत खूब। और मैडम सहिस्ता अख्तर जी आपके पास आना चाहेंगे कि आप अपना गजल या लेखन जो भी प्रस्तुत करना है। जी सर, आपको मेरी आवाज आ रही है? बिल्कुल जी जी। सबसे पहले मैं आप सबका शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ मुझे इस प्रोग्राम में शामिल करने के लिए। और एक बात कहना चाहती हूँ कि यहाँ पे रिवायत है, पहले अपना फन पारा पढ़ते हैं, उसके बाद उसकी थोड़ी सी समरी भी, इसकी भी वजाहत करते हैं। लेकिन मैं यहाँ पे थोड़ा सा पहले ही बताना चाहती हूँ कि थोड़ी सी एनालाइज में करूंगी कि मैंने यहाँ पे एक पोइम लिखी है जिसका ये उन्वान है कुंवरहीन नाव। तो सबसे पहले मैं बताऊंगी कि मेरी 6 साल की बच्ची है, कल शाम को वो मेरे पास आती है और पूछती है, मामा आप कुछ लिखिए, मैं पढ़ना चाहती हूँ, मुझे सुनाइए अपना कलाम। तो मैं बहुत ज्यादा खुश हुई, बहुत ज्यादा खुश। तो मैंने अपना पेन उठाया और लिखा, ये नाज़म मैंने लिखी, इसका अनुवान ही है कुंवरहीन नाव, यानी अपनी बेटी के नाम मैंने लिखा, जो शी इज 6 ईयर्स ओल्ड। तो उसका जो ये जो शोक है उसका, शी इवन डजंट नो द एबीसी ऑफ पोइट्री, उसको पता भी नहीं पोइट्री है क्या चीज। लेकिन उसका ताशुक देख के, इसका मतलब ये जो उसने मुझसे सवाल किया कि मैं कुछ सुनना चाहती हूँ आपकी शायरी में से, समझो मैंने जैसे ना, मैं ऐसी थकी हारी थी मैं, जैसे मैंने सच में नए सिरे से जन्म लिया कल शाम को। तो मैंने जो ये नाज़म लिखी अब मैं यही आपके सामने पेश करना चाहती हूँ। आप सभी दोस्त एक काम कीजिए, प्लीज आप अनम्यूट कीजिए। अनम्यूट किया हुआ है। हाँ। क्वेश्चन मज ललवित शोक छो रोप तन नून द्रामुत, क्वेश्चन मज ललवित शोक छो रोप तन नून द्रामुत, गब फुटमुत अनहार छ म्यानन सखनन दई। क्वेश्चन मज ललवित शोक छो रोप तन नून द्रामुत, गब फुटमुत अनहार छ म्यानन सखनन दई, वुट कुंजार छ चोलान दौरान हरनन सूत, सितमन गई सरखम तो बरहम गई वराग, सितमन गई सरखम तो बरहम गई वराग, हैन आमुत यथ जोलानस मंस ओसस बाल, इलहम शोकन चानी बख्शुम नो आकार, इलहम शोकन चानी बख्शुम नो आकार, हैस वैस रेमित असिम अरमान रविस तल, इलहम शोकन चानी बख्शुम नो आकार, हैस वैस रेमित असिम अरमान रविस तल, चानो खाबो पोरो म्यानन अरमानन, चानो खाबो पोरो म्यानन अरमानन, वर्दन शोकुक सुई सुई थोमुत युसोसुम, चानो खाबो पोरो म्यानन अरमानन, वर्दन शोकुक सुई सुई थोमुत युसोसुम, चानो तमहव नटवन अथ
चानव तमहव यम नटवन अथ संभरव रितनेव चानव सती जितनेव चानव सूत जोरुख अख तारक नब चानव सूत जोरुख अख तारक नब तिमवी जितनेव चानव पुशरुम गाश गटन चानव चश्मो नी गरनवित पगहच आश चानव चश्मो नी गरनवित पगहच आश हरफो चानव सम्रवम अज शोक गजल तोस कता छस तुम्ब पिलनवित खाबन हंद तोस कता छस तुम्ब पिलनवित खाबन हंद नाफ मलित कस पिलवा छक बज गालोले तोस कता छस तुम्ब पिलनवित खाबन हंद नाफ मलित कस पिलवा छक बज गालोले थन कुस पेव ते लगित छांडिन शोकन नाव थन कुस पेव ते लगित छांडिन शोकन नाव वल शोरुम अज शोक तो पूरुम दोते पे नज़मे हूँ दुम वल शूरुम अज शोक तो पूरुम दोह ते पे वल आयुत वुशनार वशुक छिशन दर्पन गस चनिस गुफ्तारस प्रेरिन नूरी नूर गस चनिस गुफ्तारस प्रेरिन नूरी नूर सहिस्ता जी आपका नेट आपका ऑडियो ऑफ है। हेलो हाँ जी अभी आप ऑडियो बिल्कुल हेलो कंटिन्यू करें बोस चोनिस दी नई वक्तिज आवाज हलमस चोनिस जर नई एजुक मुहर खुदाई गाथ फल नई कदमन कदमन गुल शहजारस गाथ फल नई मन कदमन गुल शहजारस गाथ सरतल सोन हर नई दुहदिश अंबारन गाथ कलमस हुर नई सायस तल पूठ व्यकार गाथ कलमस हुर नई सायस तल पूठ व्यकार गाथ दाय दीने मौसम अथने बोड खरात दह ये में आये मंगत में छर मस्तानस बहुत खूब थैंक यू अब एक गजल है गजल का मतलब ऐसे लिखा है दाग दजनुक जरूरत के गुलालस पजर दाग दजनुक जरूरत के जरूरत केज गोलालस पजर खशम शहलाव छुमगर सवालस पजर दाग दजनुक जरूरत केज गोलालस पजर खशम शहलाव छुमगर सवालस पजर हे तगन घर रंगन छे कोता कशीर हे तगन घर रंगन छे कोता कशीर मुत दामन चाख नालस पजर शार छु हे तगन गरि रंगन छे ते कचा कशीर खून मोत दामनस चाख नालस पजर शार छु सोजतन व मसीहा मदद अल मदद सोजतन व मसीहा मदद अल मदद अल मदद इस्तेसालस फसे एतदालस पजर शार छु अपज वारिल करा कब्ज आमत चित अपजारिल करा कब्ज आमत चित कोतरन वै रहित गई खयालस पजर दाग दजनुक जरूरत केज गोलालस पजर खुशमुश चहलाव छुमगर सवालस पजर चार छु बहुत कस कस न कारी गरस तल पदन मिर्चिया कसन कारी गरस तल पदन मिर्चिया शोक थुरनच हनर बस चिकरालस पजर दाग दजनुक जरूरत के गोलालस पजर खुशमुश लाव छुमगर सवालस पजर शुक्रिया जी।
थैंक यू निसार आजम साहब, थोड़ा सा आप पेश करेंगे इसकी समरी हमारे लिए। जी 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 जी, मैं जरा आपको ये बताऊंगा कि पहली जो इनकी कविता थी वो एक माँ का अपनी बेटी के प्रति जो स्नेह होता है, प्यार होता है, उसको दर्शाता, बोलता। तो दूसरी पोइम जो दूसरी गजल थी, इसमें विविध विविध जो सब्जेक्ट्स थे वो थे, कहीं मतलब एक्चुअली अगर अध्यात्म का हम लें तो इसमें एक शेर था जो कुम्हार पर, वाटर पर था, कि कैसे वो विविध हमारी रचनाएं। आपकी आवाज थोड़ी इको कर रही थी जी। थैंक यू जी, मैं ये कह रहा था। थैंक यू, सो यही फरमा रहा था कि हाँ जी, ये जो शाइस्ता जी फरमा रही थी कि एक शेर था इनका जिसमें ये कह रही थी वाटर कैसे विविध किस्म के जो आकार देता है, तो ये एक आध्यात्मिक का स्रोत है यहाँ पर कि कैसे रचनाकार रचयिता भगवान कैसे भिन्न भिन्न आकार की आकृतियां बनाकर पेश करता है। ये था मूल सारी। थैंक यू। अभी हमारे पास सागर सरफराज जी हैं, हम उनके पास आएंगे, फिर हमारे दोस्त नसर साहब के पास हम चलेंगे बाद में, और ये एक राउंड होने के बाद हम लास्ट में एक डिस्कशन करेंगे जो नॉर्मली आप हिंदी उर्दू अंग्रेजी में कर सकते हैं। जो हमें क्या करना है, ब्रॉडली समझना ये है कि इन रचनाओं में व्यक्ति, समाज, भाव और अध्यात्म, जिसे आप कह लीजिए स्पिरिचुअलिटी, वो कैसे इंटरकनेक्टेड है, इंटरकनेक्टेड, तो वो हम हिंदी और उर्दू अंग्रेजी जो भी भाषा में आप कंफर्टेबल होंगे वो आप बात करिए। तो मैं आप अभी सागर जी सरफराज जी के पास आना चाहूंगा आपके पोएम और गजल के लिए। सर, ओवर टू यू। बहुत बहुत शुक्रिया। सबसे पहले कमला साहब, आपका और आपकी पूरी टीम और जितने भी हमारे दर्शक हैं, देखने वाले हैं और इस प्रोग्राम में शिरकत करने वाले हैं लोग, जैसे निसार आजम साहब है, मसरूर भाई हैं, मोहतरम मैसर नाशाद साहब है, जनाब रियाज रब्बानी साहब और हमारी बहन शाइस्ता जी और हमारे एक और भाई तनवीर कश्मीरी साहब है, आप सबकी खिदमत में प्यार भरा और मोहब्बत भरा सलाम पेश करता हूं। और मैं अपनी चंद रचनाएं आपके समक्ष आपकी आपकी खिदमत में पेश करना चाहूंगा, फिर उस पर थोड़ी सी बात भी करना चाहेंगे और एक एक पोएम में पढ़ूंगा थोड़ा, उसके बाद में उसको उसका अनुवाद करने की कोशिश तो करूंगा। तो एक गजल का मतला पेश खिदमत है कि छन फकत हमसाये खोजा, छन फकत हमसाये खोजा, सानि बस्ती मन छ लुख छायन, वाह वाह वाह, और मैंने बापत वदिन कह याकूब सा, मैंने बापत वदिन कह याकूब सा, छुसन यूसुफ तोत छुस बायन खुद। और अगली, बहुत शुक्रिया, अगली पोएम की तरफ, अगली जो रचना है मेरी उसकी तरफ बढ़ने से पहले मैं थोड़ा बहुत इसके बारे में बताना चाहूंगा आपकी इजाजत से सर, कि पहला जो शेर है इसका मतलब कि छुन फकत हमसाई हमसायन खोजा, ये बस्ती की बात हो रही है, उस शहर की बात हो रही है जहां पर सिर्फ हमसाया हमसाये से नहीं डरता बल्कि लोग अपने सायों से भी। दूसरा इसका शेर है कि दूसरा शेर है इसका कि मैंने बापत वदिन कह याकूब सा, ये इसमें तलमी एक कोशिश की है मैंने, हजरत यूकूब याकूब अलैहिस्सलाम जो है हमारे जो पैगंबर रह चुके हैं उनके बारे में, उनका जो तलमी उसकी तरफ इशारा है कि मैंने बापत वदिन कह याकूब सा, मेरे लिए कोई याकूब रोने वाला नहीं है, हालांकि मैं यूसुफ नहीं हूं, छुस्न यूसुफ तो अच्छुस बायन खोसा, फिर भी मैं अपनी अपने भाइयों से डरता हूं। तो उसके बाद एक और गजल पेश खिदमत है कि हर फन
लफजन मिसरन शारन अथदारा, ये पूरी गजल सुनिएगा आप। हरफन लफजन मिसरन शारन अथदारा, चोन ख्याल छु मैनन सखनन अथदारा। बहुत खूब, बहुत खूब, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। अद छु हेकान नव अनुमानुक शाहकार गरित, अद छु हेकान नव अनुमानुक शाहकार गरित, गोड़ छु आजर चानन चश्मन अथदा। और दिल किन देवारन पेट खन खन थावा शार, दिल किन देवारन पेट खन खन थावा शार, छुसन ब हरगिज कागज वरकन अथदा। बहुत शुक्रिया, दिल किन देवारन पेट खन खन, बहुत शुक्रिया, दिल किन देवारन पेट खन खन थावा शाह, छुसन ब हरगिज कागज वरकन अथदारा, और करन फिरिस क्या करज से बदलोवुत आका, करन फिरिस क्या करज से बदलोवुत आकार, यौतामत सित ओसुक वपरन अथदा। ये शेर बतौर खास कि अशु समुंदर आसा ब्रोकन प्यालस मंज, अशु समुंदर आसा ब्रोकन प्यालस मंज, साकी अशन चानन कतरन अथदा। बहुत शुक्रिया, बहुत मोहब्बत, बहुत मोहब्बत, बहुत मोहब्बत, बहुत मोहब्बत। साकी अशन चानन कतरन अथदारा, और चोनी द्रिशु सीन बदारा तूफानन, चोनी द्रिशु सीन बदारा तूफानन, वंस में वो तुम चानन, वंस में वो तुम चानन सितमन अथदारा। और इसका आखिरी शेर है, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, और इसका आखिरी शेर है कि मांग से खुदायस सुई कर चानन मसलन हल, मांग से खुदायस सुई कर चानन मसलन हल, सागर सोबा का चुक लूकन अथदार। सागर, बहुत शुक्रिया, सागर सोबा का चुक, बहुत शुक्रिया, सागर सोबा का चुक लूकन अथदारा। और एक गजल कि खोरन जमीनस नरन पिला आसमानस ता, खोरन जमीनस, खोरन जमीनस नरन पिला आसमानस ताम, म्योन गुमानी वोत नजा इमकानस। क्या बात, बहुत शुक्रिया। और ये शेर बतौर खास, कम तामत अनजान ख्यालन ठहरोवुस, कम तामत अनजान ख्यालन ठहरोवुस, कस्ता कदमई वातुन ओसुम पानस ताम, पानस ताम। क्या बात, बहुत शुक्रिया, कस्ता कदमई वातुन ओसुम पानस ताम। और बहुत शुक्रिया, बरछम, बहुत शुक्रिया, बरछम सारी अरमानन हिंद गुल सप्ताह, बरछम सारी अरमानन हिंद गुल सपदा, थरछम खोर टिंडो पेट आयस्तानस ता। और क्या बात है, ये शेर, ये शेर हम सब को इस चीज से गुजरना है, तो तन पेट तति पेट ब्रोकुंची पन्निस पानस पेत्रुन, तति पेट ब्रोकुंची पन्निस पानस पेत्रुन, लूख छ सवित यवा बस कब्रिस्तान। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। तथि पे ब्रोह कुछ पनस पत्रुन, लूक सस कब्रिस्तान ताम। और ये शेर, छत गसन कबीला नजर गत गसन कबीला नजर गार हतुन वात मानस दाम। बहुत शुक्रिया, छत गसन छत गसन कबीला नजर गार हतुन वातुन मानस दामानस तान, और दद लदाख वर्जिन वावन कोर पामाल, दद लदाख वर्जिन वावन कोर पामाल, कुसनी यम अहवाल तमिस जानानस तान, कुसनी। और इसका, इसका बहुत शुक्रिया, इसका आखिरी शेर है, इसके बाद दो चार अशार, उसके बाद आपकी जहमत है तमाम, कि हाल वनै क्या यल छम तिम सन्ज याद यवा, हाल वनै क्या यल छम तिम सन्ज याद यवा, सागर पछुन मित रोजा के पानस,
बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। इसके बाद एक एक मुख्तसर सी एक गजल है, पानो क्या क्या सोचा छू, पानो, ये एक मेरी उर्दू गजल है, उसका ट्रांसलेशन करने की कोशिश, कुछ अशार मैंने इसमें नए जोड़े हैं। मेरी एक गजल है, मशहूर गजल हुई थी कि जाने क्या क्या सोच रहा हूं आज भी तन्हा सोच रहा, और उसको छूकर देखूंगा मैं तौबा ये क्या सोच रहा हूं। उस गजल को मैंने थोड़ा बहुत कश्मीरी में करने की कोशिश, पानो क्या क्या सोचा छुस आज तब तन्हा सोचा छुस, पानो क्या क्या सोचा छुस आज तब तन्हा सोचा छुस, और खुरलद खुरलद चैन ख्याल सरी, खुरलद चैन ख्याल सरी इंद्रस कथा सोचा छुस। बहुत शुक्रिया और बहुत शुक्रिया। एक मंजर खींचने की कोशिश की है मैंने निसार साहब कि फुटमुच नाव सरस अंदर, फुटमुच नाव सरस अंदर मंजिलस वात्या सोचा छुस, मंजिलस। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। और बुर्जवान की हम ख्वाब सरी, बुर्जवान की हम ख्वाब सरी हलमस बरहा सोचा छुस, और म्यानी जुनून चंग रहा, म्यानी जुनून चंग रहा वावस पोशा सोचा छुस, वावस पोशा सोचा छुस। एक और मशहूर एक घर घर की एक आवाज है, एक मिसरा है, एक शेर है कश्मीर में कि खिजर सोचता है उलर के किनारे, हाँ, तो उसको मैंने कोशिश की है कि वलर बठिस पेट खजरा ह्यू, वलर बठिस पेट खजरा ह्यू जान खुदा क्या सोचा छु। बहुत शुक्रिया। वलर बठिस पेट खजरा ह्यू जान खुदा क्या सोचा छुस, और आखिरी शेर इसके बाद मैं इजाजत चाहूंगा कि सागर दुनिया दारी बल, सागर दुनिया दारी बल घाटुक सौदा सोचा छुस, घाटुक। बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका, बहुत मोहब्बत है आपकी, बहुत बहुत शुक्रिया। मैंने अपनी चंद गुजारिशात और चंद तखलीकात आपकी खिदमत में पेश की। एक बार फिर आप इतना बड़ा हमें नेशनल लेवल का प्लेटफॉर्म मुहैया किया है आपने और आपकी टीम, इसके लिए मैं मुबारकबाद देना चाहूंगा पूरी टीम को आपकी, बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। सागर जी धन्यवाद, आपको भी थैंक यू, क्योंकि आपका काम इतना उम्दा है उसको प्लेटफॉर्म मिलना बहुत जरूरी है, इससे और बड़ा प्लेटफॉर्म भी मिलता रहेगा, और ऐसा ही हमारा मतलब क्या बेस्ट विशेस आपके साथ है, और आप यहाँ आए ये बहुत बड़ी बात है हमारे लिए। तो निसार आजम साहब आपको जोड़ना चाहेंगे, लगातार कुछ ना कुछ जोड़ते रह रहे हैं, तो सागर साहब ने जो बोला उनका कुछ जोड़िए, हमने आपको छोड़ दिया ट्रांसलेटर के तौर पे। सागर साहब की एक कविता है, उसका मैं आपको अनुवाद सुनाता हूँ। कविता का शीर्षक है अंजुरी भर इच्छा। नंगे पैर किसी मरुस्थल में हूं, कंधे पर अपना शव लेकर, सर पर चुभती गर्मी का दंड और पैरों तले रेतीली आंच, जीभ से लटकी प्यास की घटरी, होठों को बंजरपन खाए, बिना थके मैं दौड़ रहा हूं मृग तृष्णा के पीछे पीछे, परंतु पैरों में बेड़ी है हाथ वहां तक पहुंच न पाए, खोज रहा हूं पानी को दूर तलक पर कोई नहीं है, इस वीराने में किसे पुकारों कौन सुनेगा, हे ईश्वर अब तू ही सुन ले, आ जा बरस जा बारिश बनकर, और मैं पी लूं अंजुरी पर इच्छा। बेहतरीन, मतलब बर्फीले पहाड़ों में रहकर भी कोई रेगिस्तान की सोच को अपने
दुख और सुख के अंदर ला सकता है और अपनी जो दिक्कतें हैं उसको देख सकता है, उसमें एक इमेजिनेशन क्रिएट कर सकता है कि ह्यूमन पेन और सफरिंग और उसके साथ जो पीस की, जो अमन की जो इच्छा है और भगवान के साथ जो कनेक्शन है उसको साथ में वीव करना बहुत अपने आप में बहुत बड़ी चीज है। सागर जी ये ट्रांसलेशन अगर मैं नहीं सुनता मुझे पता भी नहीं चलता कि आपने क्या लिखा है। ट्रांसलेशन बहुत जरूरी है। निसार आजम साहब थैंक यू वेरी मच। आई एम कमिंग बैक टू एट द एंड नाउ आई विल कम बैक टू माय सर नसाद। आप आइए और आपसे तो मुलाकात हुई है केएलएफ में, आप थोड़ा अपना 5-7 मिनट तक रखिए जो रखना है। हम फिर बाद में 10-15 मिनट का नाम रखना चाहते हैं कि डिस्कशन करें पूरे कि जो जो डिस्कशन हुआ उसका समरी क्या है, हम इसको कैसे एक कविता के रूप में अगर हमें एडिटेड वॉल्यूम करनी होगी, इतने हमारे 9-10 लोग साथी में हैं, करनी होगी और इसी को हम एक नाम दें कैसे होगा हम बाद में आएंगे, लेकिन आपका हम आपके तरफ आ रहे हैं सार साहब, ओवर टू यू। थैंक यू प्रोफेसर कमला जी एंड थैंक यू केएलएफ। एक्चुअली केएलएफ एंड इट्स ऑर्गेनाइजर्स बिकेम ब्यूटीफुल चैप्टर ऑफ आवर मेमोरी एंड टुडे आई थिंक द सिचुएशन इज वाइस वर्सा, सेम थिंग्स आर गोइंग ऑन देयर। थैंक यू वेरी मच। एक्चुअली ये नज़म जो है इसमें मेरी ट्रांसलेट करने में ना मदद करेंगे मेरे भाई ने सारा नज़म, और बाकी मैं कोशिश करूंगा खुद करने की। नज़मी से उन्वान दर बदर। आय है क्या बात है, क्या उन्वान है खूबसूरत। दर बदर नज़म से इस पर खबर का कोच फिर गुमत, खबर का कोच फिर गुमत जुनूनिच खट रपय हवा, खबर का कोच फिर गुमत जुनूनिच खट रपय हवा, अथस क्या टूर है द्रामुत, अथस क्या टूर है द्रामुत हयातुक मोय किनत आमुत, खबर में ह्यू नादा कुस मैं समझो नागबल अजी, मैं समझ नागबल अजी अमिस होवन खबर का कुन, यहाँ दर दर मेहू आशक रसुल मेरस मना मुर्शद, खबर कै मोन पाई वन वनामस मीर मोदांगस वनामस मीर मोदांगस यंगस महमूद आबादी, यंगस महमूद आबादी तती महमूद गमी छी तती कह लोल मस्चावी, वनो मिस मीर मोदांगस यंगस महमूद आबादी तती महमूद गमी छी तती कह लोल मस्चावी, वनामस वनामस नजदवन गच्छा शाही सजी अली शहदा तटे आसी, क्या बात है, अली शहदा तटे आसी सर भी फिर से पढ़े, वनामस नजदवन गस्का अली शहदा तटे आसी न बोजुन सुस अवै शायल नसा दोस्तार हेत सड़कन, गहे लाराम पतलूकन गहे तारक बरा हलमत सुबुश नादान सुन हरकत, प्रिसा ओसुम कस वैत पे मैं ओसुम चेट बुझावन, प्रिसा ओसुम कस वैत पे मैं ओसुम चेट बुझावन हस, मैं चुम अकबर परे मुर्शद, मैं चुम अकबर परे मुर्शद यकीन बे यकीन चुन मगर यकीनस बे यकीन छुन युद्ध मगर ये थाई जन मेनी, मगर ये थाई जन मेनी बुमा छुस अल सिखावस मज खुदई इजराबस मज हतो पाना यमा छुस बुई दुकान थारा गुमानस मज बहा छुस दर बदर वल्ला ख्यालन मज तवरी गई। क्या बात है, क्या गजल छे दोहाई हिजरुक अजाब बुझ बस किताब वर को, वाह वाह
دوہے ہجرو آزاد وچ بس کتاب برکو مے باکے بود ہوک گلاب وچ بس کتاب برکو بہت خوب سوچ صدرت خطا سوالن میں سیر لوگوں سوچ صدرت خطا سوالن میں سیر لوگوں مے نام بر وچ جواب وچ بس کتاب برکو سوچ صدرت خطا سوالن میں تیر لوگوں میں نام بر وچ جواب وچ بس کتاب برکو گسان چھ ہرا چکن اچھت لک گسان چھ ہرا چکن وچھت پکا دنیا مگر سو حسن و شباب وچ بس کتاب برکو لگان حالو دلس چھ ہجرک نصب شبس من لگان حالو دلس چھ ہجرک نصب شبس من گسان پھل پھل نتاب وچھ بس کتاب برکو سیاد ما چھی پیواس پاگل مسافرا از سیاد ما چھی پیواس پاگل مسافرا از چون عاشق جناب وچھ بس کتاب برکو سیاد ماچی پیواس پاگل مسافرا از سچون عاشق جناب وچھ بس کتاب برکو ونا سنا شاد آسی بمزو یبام دینس ونا ناشاد آسی بمزو سبام دینس وٹس گمت اک حباب وچھ بس کتاب برکو وی ہجرک عذاب وچھ بس کتاب برکو بہت خوب بہت خوب شکریہ ایکچولی مجھے میں آپ کو نہیں سن پا رہا ہوں اگر آپ مجھے سنیں تو میری ہی سنیں پتہ نہیں کیا ہو گیا تو ایک پوئم ہے اور اس کو میں ٹرانسلیٹ کروں گا انگلش میں مجھے آپ کی آواز نہیں مل رہی آپ دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے میسر صاحب آپ کی آڈیو اور ویڈیو تھوڑا دیکھیے ایک بار کا عنوان ہے आपका वीडियो रुक गया है ऑडियो ठीक मगर अफसोस पीछा बुलबुल मगर अफसोस अचलाए वत अक्सर नगज नगज बारे मैसर साहब आपका ऑडियो वीडियो थोड़ा दिक्कत हो रहा है वहां पे तो हम आपके पास फिर आएंगे जैसे ही आप आ जाते हो वो भी फिर ज्वाइन कर रहे हैं निशान आजम साहब आप वहां हैं हम जी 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 तो जैसे ही मैसर साहब आते हैं उनका अगर लास्ट कुछ रहा था पॉइंट्स वर्सेस के कुछ बचे थे वो तो उसको पढ़ेंगे ही तो मैं चाहता हूं कि आप शुरू करें सर जरूर हाँ पहले मैं कुछ कश्मीरी गजलें मतला छु गुलाबच नव बहारच जिंदगी گلابچ نو بہارچ زندگانی یہ گئی بس وزم کارچ زندگانی سوری بہم کس روز از تام روزی شوٹس سکونچ اختیارچ زندگی بہت خوب لکھن لکھت پرن واہ واہ کرن لکھن لکھت پرن واہ واہ کرن لوگ یژی چھن میانی شارچ زندگی کیا بات ہے پھر سے پڑھیے لکھن لکھت پرن واہ واہ کرن لوگ یژی چھن میانی شارچ زندگی اس سے بڑھ کے بھی کچھ اور
सागर सर पनुन तौलिया गुलाबन शेर लागा पनुन तौलिया गुलाबन शेर लागा तो सोसन तस मजार जिंदगी हाय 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 वाह पनुन तौलिया गुलाबन शेर लागा तो सोसन तस मजार जिंदगी तो ये शेर बतौर खास अति लंबा अति जंगल अति अति लंबक अति जंगल अति खा सठा मक्सर चनार जिंदगी वाह वाह बहुत खूब वाह या नोज करम तो बेया के गजली हिंद की शेर अच्छन येल फलां इंतजार गुलाब अच्छन येल फलां इंतजार गुलाब इंतजार गुलाब अच्छा सोत काले गुलाब गुलाब वाह बहुत खूब बहुत खूब छ शर्मंद गसा सोत काले गुलाब सोत काले गुलाब अच्छन येल फलां इंतजार गुलाब छ शर्मंद गसा सोत काले गुलाब तो रियाज भाई जवाबस कठी गोसन मकलन सभा जवाबस पेठी गोसन मकलुन सवाल फलन गच जवाबस सवाल गोला बहुत खूब करम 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 जवाबस पेठी गोसन मकलुन सवाल फलन गच सवाल फलन गच जवाबस सवाल गोलाब मे गच मरल कस ताम जमीन निंद्र मरल कस्ताम जमीन निंद्रे हन तो वभा तत मज ब खाब गुलाब गुलाब वाह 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 वठन पेट अछन मज दिलस मज सप वठन पेट अछन मज दिलस मज सप फला रोज तन चैन बदनिक गुलाब गुलाब वाह बहुत वठन पेट अछन मज दिलस मज सपर फला रोज तन चाने बदन गुलाब बहारुक यमन रंग बहारुक यमन रंग अदभर सटान छ चानन कथन मज कमाल गुलाब गुलाब वाह वाह नवदी सर तो बे आके गजली हिंदी की शेर तो तम पत् पढ़ हिंदी छुन ये का गुर छुन ये का गुर सवार खसक तुझ खसान क्या चार खसक बहुत खूब छुन ये का गुर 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 मीन जो माने बिल्कुल छुन ये का गुर सवार खसक बस खसान नाई गची कनन बेताब नाई गची यल कनन बेताब गचित याद वुडरन से लारि लारि खसक खसक नई गची यल कनन बेताब गचित याद वुडरन से लारि लारि खसक आशिका दो मलाल सोन चली आशिका दो मलाल सोन चली अश्क पहचान सानि दारि खसक खसक बहुत खूब बहुत खूब आशिका दो मलाल सोन चली अश्क पहचान सानि दारि खसक तो मसरूर भाई तोर महजूर तोर गोडई सर है तोर महजूर तोर गोडई सर है सर है क्या जे वन बल क्या जे वन बल सी यत शिकारी खसक हाय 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 उसे आगे जाना है बिल्कुल पर ये वन वन गची कनस कनन युद्वई पर ये वन वन गची कनन युद्वई सोन परगन से पद में प्यारे खसक प्यारे खसक हाय हाय हाय
شعر بطور خاص تو تم پہ پر ہندی ست سمندر تمو چمت آسن ست سمندر تمو چمت آسن اچھ نثارو یمن سے ٹائر کھسک ست سمندر تمو چمت آسن اچھ نثارو یمن سے ٹائر کھسک تو اب کملا سر اب میں ایک کویتا پڑھوں گا ہندی میں اس میں یہ درشایا گیا کہ کویتا کیسے آدھیاتم سے آتی ہے رات بھر سنکشپت خیالوں کا ایک ہجوم میرا دماغ چاٹتا ہے رات بھر سنکشپت خیالوں کا ایک ہجوم میرا دماغ چاٹتا ہے کچھ میری آنکھوں کے رسیلے پٹل سے پھسل کر کھو جاتے ہیں کچھ کو ٹھنڈی آہوں کی ہمت نگل جاتی ہے کچھ میری کروٹوں کے نیچے دب کر مر جاتے ہیں اور کچھ نکل جاتے ہیں ان جانے ان دیکھے گنتویوں کی اور پرتھا وہ لوٹ آتے ہیں پرتھا وہ لوٹ آتے ہیں پکشیوں کی چہکار بن پھولوں کی بھینی خوشبو پھیلنے سے پہلے اور انڈیل دیتے ہیں میری پیالی میں چائے سے پہلے کوئی کویتا بہت بہت شکریہ کیل ایف کا اور کملا سر آپ کا آپ کی پوری ٹیم کا آبھار ویکت کرتا ہوں میں تو بھئی بہت بڑھیا رہا آپ لوگوں کے ساتھ یہ چیز ہم پہلی بار اس طریقے سے کشمیری میں اور اس کا تھوڑا تھوڑا ٹرانسلیشن ہم سمجھ پائے جتنا اس میں اور ابھی میسر صاحب واپس آ گئے ہیں آپ کے اگر کچھ پنکتیاں واپس رہے تھے تو آپ اسے ختم کر سکتے ہیں اور ایک دو منٹ کے بعد ہم پھر واپس چلیں گے سب کے پاس ایک تھوڑا سا سمری کریں گے کہ اس ڈسکشن کا ہمارا کیا ہوا تو آپ کے پاس ہم چلتے ہیں میسر صاحب آپ کا آڈیو آف ہے میسر صاحب آپ کی آڈیو آف ہے جی جی وہ نظم ادھوری رہ گئی تھی وہ آپ کو میں سناؤں گا اور میں اس کو ٹرانسلیٹ کرنے کی کوشش کروں گا جی نظم واز بلبل پچا بلبل مگر افسوس پچھو بدلائے وط اختر نہ گژھِ زانٛہہ چانہِ برنے کٔر نہ پے زانٛہہ تور مے ترٛاوُن نہ یی کانٛہہ تھا حلم دٲرِتھ نہ دی کانٛہہ موٚت کلُک خٲرات ہنٛگس پٮ۪ٹھ بیٚہنہٕ سۭتۍ کیٛاہ گوٚو بیٚہان سٲری وٕچھان وتہٕ چھا پَژھن سٲری گوٚمُت یٲگی أمِس گوٚو پرٛٮ۪تھ پِچان بُلبُل تو ہاں اس کو میں نے ٹرانسلیٹ کرنے کی کوشش کی ہے اس میں انگلش میں تو اس کا کہتے ہیں نائٹنگیل چوپنگ نائٹنگیل تھرو ریموز وزٹرز آفن چینج دا روڈز نائدر ول اینی ون وزٹ یو پرپوزلی نار ول آئی نیڈ ٹو ان لاک مائی ڈور نائدر ول سم ون کم ٹو بیگ نار ول لونیٹک گیو اوے چیریٹی What difference does it still make? Everyone sits. He has gone insane. May he get possessed by demons, chirping nightingales. Thank you, Kamla sir. Thank you, Mr. sir. میرا تھوڑا ایک دو لائن میں بھی رکھوں گا کیونکہ کشمیر کو لے کر جو من میں ہے اور جو ہم نے پڑھا ہے تو ہم تو آپ کے جیسے عمدہ کوی نہیں ہیں تو تھوڑا کوشش یہ کریں گے کہ کشمیر کو ہم نے کیسے دیکھا ہے بچپن سے کشمیر کے بارے میں باتیں ہوتی ہے تو ہم اس کے بارے میں کیا سنے ہیں جی کیا سنے ہیں پہلے یہ سنے ہیں کہ کشمیر ہمالے کے گود میں ہے اور ہمالے شیو جی کا رہنے کی ستان ہے اور ہم جب اب پڑھیں کہ لال دید نے شیو جی کو اپنی ساری زندگی سمرپن کر دی تو اور سب جگہ بولے کہ یہ شیو مے ہے تو میرے لیے تنویر شیو ہیں میسر بھی شیو ہیں مسرور بھی شیو ہیں ساگر بھی شیو ہیں
सहिष्णुता भी शिव है, निसार भी शिव है, तो जो यहाँ है वो सब शिवमय है। और यहाँ ना पुरुष है ना नारी है, यहाँ आत्म है और वो भाव है वो शिवमय है। तो ये जो अगर लाल दीद आज होती वो क्या लिखती, इस अगर आज यहाँ पे पोएट्री अगर मैं उनको हम बुलाए होते वो क्या लिखती, यही लिखती कि जब हम पुरुष और स्त्री और उसके बाहर जा सकें और उसके साथ साथ अंदर जा सकें तो हम पाएंगे कि संसार और शरीर एक है और सारा शिवमय है। तो जो नंद ऋषि जिनको लाल दीद शिष्य के रूप में ग्रहण किए थे और उसके बाद जो ऋषि परंपरा की शुरुआत हुई और सूफी संतों ने जो इस्लाम की एथिकल फिलोसॉफिकल यूनिवर्सल फिलोसफी को कश्मीर सेवेजिम में मिला के एक ग्लोबली नया ट्रेडिशन शुरू किया, ऐसा ट्रेडिशन शायद ही कोई शुरू कर पाया है वर्ल्ड में, जहां इस्लाम की हाइट ऑफ जो स्पिरिचुअल एथिक्स एंड बिलीफ सिस्टम है और उसके साथ सेवेजिम की जो हाइट ऑफ बिलीफ सिस्टम उसको इकट्ठा करके तो कश्मीर ने एक नया जो मिसाल तैयार किया विश्व के लिए। तो अगर शायद लाल दीद आद होती यही कहती कि मेरे लिए सब शिव हैं और सारा शिवमय है, और इसीलिए ना मैं किसी को किसी और देखता हूँ, ना मैं मुझको किसी के मुझको भी मैं ना और देखती हूँ, ना किसी और को और दिखती हूँ, शिव को सब और दिखती हूँ। तो यही मेरा अंडरस्टैंडिंग है थोड़ा सा, जितना हमने लालेश्वरी को पढ़ा, नंद ऋषि को पढ़ना शुरू किए हैं, तो आप लोगों ने बहुत इम्पैक्ट रखा हमारे ऊपर। हमारी पूरी केएलएफ टीम अभी कश्मीर के लैंग्वेज लिटरेचर कल्चर के ऊपर रिसर्च करने के लिए आप निकल पड़ा है, तो आप लोग उसमें सहायता जरूर करेंगे। तो लास्ट में हम ऐसे अभी हमारा जो 5 मिनट हम चाहेंगे कि आप अपना वक्तव्य रखें, मैं मसरूर साहब के पास पहले जाऊंगा क्योंकि उन्होंने पहले शुरुआत करी थी, बाद में हमने मैसर साहब से खत्म किया हमारा जो पोएट्री का सिलसिला था। तो मसरूर साहब आप बताइए कि जो जिसको हम मिस्टिसिज्म बोलते हैं वो ये कहता है कि भगवान को पाने के लिए आपको बाहर घूमने की जरूरत नहीं है, आप अपनी अंदर भी खोज सकते हैं, और अगर अंदर आपने खोज ली तो फिर बाहर हर जगह दिख जाता है वो। बिल्कुल तो कभी भी उसी भाव से काम करता है, पहले अपने दुख और प्रेम और भाव जो अपना खुद का देखता है उस पर लिखना शुरू करता है, वो देखता है कि वो भाव और जगह भी है। तो इसीलिए दुख से भी जुड़ता है, सुख से भी जुड़ता है, प्रेम से भी जुड़ता है और भातृभाव से भी जुड़ता है। तो कभी जो है वो जुड़ा हुआ होता है, वो बेजोड़ जो जोड़ है वो तोड़ उसकी तोड़ नहीं है, तो कभी जो जोड़ है उसकी ना तोड़ है। तो आपके रखेंगे कि आप थोड़ा कुछ एक मिनट दें और उसमें शुक्रिया कमला सर, आपने बहुत अच्छी बात छेड़ी। और जो आपने पहले ही बोला कि लाल दीद के बारे में आपने जिक्र की, उनका एक शेर है, और जो आपने पहले ही बोला कि जो मन में होता अगर वो इंसान जागे तो सब कुछ फिर बाहर उसे सब कुछ नजर आता है, तो उसका एक शेर है कि गोरन वन्नम कुनी वासो निब्र दुबनम अंदर आसुम सुई लाल गो में वाखते वासुम अवे है तुम नंगे नाचुम नंगे नाचुम। पर इसका अगर मैं अनुवाद इसे करूंगा, ये रिलेटेड इस शेर के साथ कि अपने मन में डूब कर पाजा सरा के जिंदगी, तो अगर मेरा नहीं बनता लेकिन अपना तो। सो लाल दीद जो थी शी वॉज आई कैन से द कश्मीरी लिटरेचर जो हिस्ट्री है ना उसे फाउंडर थे, वहां से स्टार्ट हो गई। और दूसरी बात है कि कश्मीर के हवाले से जितनी भी बातें आपने सुनी है हिमालय वगैरह, लेकिन मैं आपको एक बात कहूँ ऐड करना चाहूंगा यहाँ पे, वो ये था कि कश्मीर यूज टू बी द इन अ कल्चरल प्लेस, ये ऐसे प्लेस है जहाँ से जो भी रिवाज रही है 1400 साल से 14th सेंचुरी से वो दिन बना है, वो इस फिलॉसफी को बड़ी इत्राम के साथ मौजूद तरीके से समझते हैं और फॉलो भी करते हैं। इसी तरह शायरी में इसका क्या है जो रिवाज रही है जी, आप कुछ बहुत अहम चीजें कह रहे हैं,
मशरूर जी आप कुछ बहुत अहम चीजें कह रहे हैं इस दौरान, तो मैं चाहता था कि और एक बार आपको सुने कि आप अपना ऑडियो और एक बार ऑफ और ऑन करें। तो मशरूर जी जब आते हैं तब तक हम निसार आजम साहब के पास चलते हैं। तो आपका जो आप एक सेंटेंस, दो सेंटेंस, चार सेंटेंस जो भी रखिए, इसका जो हमने जो जिसका हम समरी करने की कोशिश कर रहे हैं कि जो अजान हो रही है कहीं पर, कोई माइक अगर ऑफ करें, अजान हो रही माइक ऑफ कीजिए, कभी कैसे कनेक्ट करता है। तो आज हमने जो कश्मीरी में सुना, उसके उर्दू सुना, उसके अंग्रेजी सुना, उसके हिंदी सुना, तो इसकी जो आप इसे बोलेंगे, इसको हम अगर एक भाव में जोड़ना चाहें, इस भाव में भाव क्या है और उस भाव में कश्मीर की जो इतिहास है और उसकी जो लिटरेचर है वो कैसे कनेक्टेड है। जी कमला सर, जैसे कि अभी मसरूर साहब ललदेत का जिक्र कर रहे थे, तो उन्होंने कहा कि हमें ललदेत जो है ये आरंभ लगता है। मेरे ख्याल से मैं उनसे सहमत नहीं हूँ इस बात पर कि ललदेत से आरंभ है। नहीं, ललदेत एक जेनिथ है, उस एक जो जो हमारे पास नहीं रहा, जो हमारे पास जो लिटरेचर मयसर नहीं है, जो हमारे पास मौजूद नहीं है, उस एक बड़े विशाल, एक बड़ा विशाल जो जो लिटरेचर का एक सिलसिला है, उसका जेनिथ है, उसका पीक है, शिखर है ललदेत। वहां से ललदेत से फिर आगे, और ये है कि ललदेत ने, जिसे हम कहेंगे कि भक्ति, उसका वो एक जेनिथ है, आरंभ नहीं है। ललदेत से फिर कनेक्ट करके हमारी एक बहुत ही बड़ी श्रृंखला है कवियों की, जिन्होंने उनको आधार बनाते हुए, चाहे वो फिर शेख नूरुद्दीन नूरानी यानी नंदरिश थे, या चाहे वो कोई और समद मीर है, बहुत है सचक्राल है, उन्होंने जो एक भक्ति मूवमेंट का इन लिटरेचर, आई एम सेइंग इन लिटरेचर, जो भक्ति मूवमेंट का एक वो सिलसिला चलाया, उसका केवल मेरे ख्याल से संक्षिप्त में एक ही जो हम भाव कहेंगे कि भाव था, आत्मा को पवित्र करना, उसे उस अनादि से या उस जो अल्टीमेट सोर्स ऑफ लाइफ है वहां तक पहुंचाना, उसको टच करना, उसमें लीन होना। तो उन्होंने जो शैविज्म से स्टार्ट किया था ललदेत ने, उसे मुस्लिम पोइट्स ने भी उठाकर उसकी पैरवी करते हुए अपने अपने तरीके से, अपने अपने भाव से उसी सत्य की, एक सत्य की खोज करने की चेष्टा की, और वो ही सामने आता है। जब हम स्वच्छक्राल को पढ़ते हैं तो हमें ललदेत का वो उसमें एक दर्शन मिलता है। उठा के हम किसी परमानंद को उठाएं तो वहां नंद ऋषि का मिलता है हमें। तो एक बहुत बड़ी यही है कि जो हमारे यहाँ कवियों के यहाँ होता है कि डिसकंटेंटमेंट, ये लाइफ के हर एक शोबे में, लाइफ के हर एक मोड पर डिसकंटेंटमेंट होना जरूरी है, अथा ये रुक जाएगा, सिलसिला रुक जाएगा कि मैं जिसको ढूंढ रहा हूं वो ये नहीं है, ये नहीं है, ये नहीं है, इस नहीं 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 से ये वो जहां तक पहुंचना चाहता है पहुंच सकता है, एक उस चीज की वो खोज कर सकता है जिसे हम परम सत्य कह सकते हैं, जहां पर वो कंटेंटेड फील करता है, यानी वो लीन हो जाता है परमात्मा में, आत्मा से लेकर परमात्मा का वो कनेक्ट जहां पर होता है। अगर उसमें हम कहीं उस रास्ते में, उस शिखर, उस सफर में, उस ट्रेवल के दौरान हम कहीं रुकते हैं कि मैं यहाँ पर कंटेंटेड हूं, यही मेरी मंजिल है, तो मैं वहां रुक जाता हूं,
मेरा सफर आगे नहीं बढ़ता, मैं वो नहीं बनता जो आत्मा, वो मेरी आत्मा वो नहीं रहती जो परमात्मा के साथ लीन हो, तो मुझसे वो छिन जाता है क्योंकि मैं खुद ही उसको छोड़ देता हूं कि मैं इसी चीज पर कंटेंट हूं। ओके, दिस इज ओके, बट ये नहीं, मेरा होना चाहिए कि मैं फैल जाऊं, अंदर जो है वो बाहर है, जो जो हम भीतर है, जो संसार है, जो ब्रह्मांड है, वो मेरे अंदर भी है और मैं जो अंदर हूं वो बाहर भी हूं। तो जब ये कनेक्ट हो जाता है तब एक, मेरे ख्याल से एक पोइट, एक शायर, एक फिलोसोफर वो उस परम सत्य तक पहुंच जाता है, जब वो अंदर वही देखता है जो बाहर है, जब बाहर है वो अंदर है, जब उसको ये वो एक दीवार मिटा देता है अपने शरीर की कि मेरा शरीर, मेरे शरीर के अंदर जो है ब्रह्मांड तो इधर है अंदर, और जो अंदर है वो ब्रह्मांड है, यही कनेक्ट। थैंक यू निसार आजम जी, आपने तो वेदांत की जो बेसिक फिलोसफी है तो आपने उसे बहुत कम शब्दों में बहुत अच्छे तरीके से रखा। तो हम सेशन के लास्ट की तरफ, फिनिशिंग की तरफ निकल रहे हैं। मसरूर साहब, आप कुछ कह रहे थे तब आपका ऑडियो थोड़ा डिस्कनेक्ट हुआ था, अगर आप कुछ दो पंक्ति और कहना चाहते हैं तो हम आपसे सुनना चाहेंगे। क्योंकि हाँ जी सर, मैं एक्चुअली ट्रेडिशंस की बात, जी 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 सर, एक्चुअली वो जो मैं कहना चाह रहा था वो आप निसार ने बोला है। आई वाज यू नो सपोज टू स्पीच द सेम। तो प्रॉब्लम ये है कि हमें पहले समझना चाहिए, क्योंकि कश्मीर के डिफरेंट एंगल्स है, डिफरेंट डायमेंशंस है, और ये जो सूफी और मिस्टिक वाला डायमेंशन है ये बहुत रिच है कश्मीर। देयर इज नो कंपैरिजन जहां तक कश्मीरी सूफी पोइट्री का ताल्लुक है। वी हैव यू नो प्रोवाइडेड दी आई कैन से द टावरिंग लिटरेरी आइकन्स एज पर एज दिस सूफी पोइट्री इज कंसर्नड, और जिनके पास दम है शायरी में, और जो सूफी पोइट्री के क्राइटेरिया होना चाहिए वो हमने पैदा किए, उसमें हमें फख्र होना चाहिए। और ये लंबी बहस चल जाएगी फिर, जहां तक उनके जो जो शायरी अजमत है उनकी, उन पे बात अगर तो एक दो घंटे होने चाहिए, फिर बात होती लल दत्त के कलाम पे मुताला किया जाए या तजिया किया जाए तो एक एक शेर के तकरीबन एक एक घंटा चाहे। तो बहरहाल निसार ने कुल मिला के कलेक्टिवली वो सारा बोला, तो मैं ये कहना चाहूंगा कि इन दैट सेंस सूफी एंड मिस्टिक सेंस वी आर ऑलवेज देयर। और दूसरी बात ये कि ऑन द हेड हम ये कहेंगे कि इन्फिनिटी है कश्मीर की सूफी पोएट्री, लेकिन बदकिस्मती से वी हैव वेरी लिटल, वेरी लेस ट्रांसलेशंस अवेलेबल। तो इंशाल्लाह वी आर लुकिंग फॉरवर्ड टू ट्रांसलेट those Sufi poets so that the other, you know, non-native speakers, non-native readers can read it. Thank you so much. Excellent. Thank you. Sahista ji, aap kuch kehna chahenge aapki concluding statement mein, concluding remark mein? Aapka audio mute hai, madam. Aapka audio mute hai, Sahista ma'am. Sahista ma'am, hum aapko sun nahi pa rahe. Aap kuch keh rahe hain, hum aapko sun nahi pa rahe. Please repeat kariyega. हाँ जी, अब सुन पा रहे हैं। सर, निसार आजम और डॉक्टर मसरूर मुजफ्फर के बाद मेरे अल्फाज जो है बहुत छोटे कम पड़ जाएंगे, लेकिन एक सेंटेंस में यहाँ पे ऐड करना चाहती हूँ कि ये जो कश्मीरी सूफी लिटरेचर में हमने ये गेन किया है कि दैट इज द कॉन्सेप्ट ऑफ जूज एंड कुल। ये जो हम कह रहे हैं कि मिसाल के तौर पर अगर हम पानी के एक कतरा को देखते हैं तो हम अपनी मिसाल लेंगे कि हम पानी का एक कतरा है, लेकिन अगर इसी पानी के एक कतरे को सूफीज्म के नजरिए से देखा जाए तो ये पानी का एक कतरा बड़े विशाल समंदर के का ही एक हिस्सा है। जैसे हम सूरज की एक किरण को देखते हैं, सूरज की एक किरण बिल्कुल भी खाली नहीं है, ये सूरज की एक किरण जो है ये इसी सन यानी सूरज का एक हिस्सा है। तो लाइकवाइज हमने ऐसे ही अपनी लाइफ को लिया है कि हम ये जो सूरज की किरण है या पानी का कतरा है, हम कहीं ना कहीं अपने ईश्वर या भगवान या रहमान, वो तो है एक ही लेकिन नाम तो बहुत सारे हैं, हम उसी से कहीं ना कहीं जुड़े हैं। उसने हमें पैदा किया है तो अपने कुछ औसाफ के साथ उसने हमें बिल्कुल अपने ट्रेट्स में से कुछ ट्रेट्स दे के हमको बनाया है। जी सर, थैंक यू। जी थैंक यू, थैंक यू साहिस्ता जी।
मैसर साहब, आपके कंक्लूडिंग स्टेटमेंट का हमें इंतजार है, एक दो लाइन आपकी तरफ से। थैंक यू कमला सर। एक्चुअली मेरी तो अब गुंजाइश ही नहीं बचती क्योंकि सब कुछ कंक्लूड हो गया। सब मेरे लिए बड़े मोहतरम है और ये बड़ी गहरी निगाह रखते हैं, लेकिन हाँ एक चीज तो मैं भी ऐड करना चाहूंगा क्योंकि इस तिजोरी में अगर मेरा भी थोड़ा सा हिस्सा हो जाए। एक्चुअली सूफीज्म हमेशा कनेक्टेड रखता है ह्यूमैनिटी को, लेकिन हमारे यहाँ जो है वो ऋषिज्म है, तो ये कंसेप्ट समझना पड़ेगा। ये एक माला है जिसमें हर एक मजहब का मोती मतलब जचता है, जैसे हिंदू मुस्लिम हमारे पास है। आपने जो एग्जाम्पल पहले ही दी थी लाल देव की, तो हम उसे कहते हैं मुसलमान उसे यहाँ पे कहते हैं लल्ला आरिफा, और उसी को यहाँ पे हिंदू कहते हैं ललेश्वरी। तो इसलिए ना ये जो हमारा कॉन्सेप्ट है वो ऋषिज्म का है और ये बहुत स्ट्रांग है सूफीज्म से। थैंक यू वेरी मच। थैंक यू। इस्लाम है उसमें, सूफिज्म है, हिंदुइज्म है, शैवाइज्म उसके शैवाइट फिलोसफी है, बुद्धिज्म रहा है, तो ये सारे मेरे पीछे। कमला सर मैं समझता हूँ, कमला सर मैं समझता हूँ लाल एक दर्शन है। हाँ जी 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 लाल एक दर्शन है, इसे इधर उधर कहीं नहीं एक खानों में नहीं बांट सकते हैं। एक दर्शन है जो किसी किसी भी आत्मा में जो देख सकता है आईना है। सागर जी सरफराज, आपसे एक कंक्लूडिंग स्टेटमेंट। मुश्तरक मीरा से बेशक। सागर जी आप सुन पा रहे हैं ना? सागर साहब आई थिंक ही हैज लेफ्ट द सेशन। नहीं है, यही है, यही है। अस्सलाम वालेकुम सर। तो मुझे लगता है कुछ ऑडियो का दिक्कत रहा होगा। तो मैं दिल से शुक्रगुजार हूं आप सभीओं का, और कश्मीर वैली से अपने भाव को रखते हुए भाव संवाद के साथ जुड़ना बहुत बड़ी बात है आज के लिए हमारे लिए, और इस चीज को और आगे लेके हम चलें जिसमें सार्थक ट्रांसलेशन हो और भाव की विनिमय होता रहे, हम एक दूसरे को रेगुलरली कनेक्ट करें, और जो अलग लिटरेचर है देश की अलग अलग भागों में वो कश्मीरी लैंग्वेज में ट्रांसलेट हो, और सरकार और इंडस्ट्री और कॉरपोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी के तहत जिन लोगों के पास फंडिंग की पॉसिबिलिटी है उसमें सरकार भी है, तो ये सब चीज़ों की जो क्रिएटिव आर्ट कल्चर ट्रांसलेशन इन सब चीज़ों की और स्कॉलरशिप बढ़े और उसमें इन्वेस्टमेंट हो, और यंग बच्चे हमारे जो नौजवान हैं जो इस चीज़ों को बहुत प्यार से पैशन से, मैं आपका पैशन पैशनेट होने का देखा अभी कि आप पूर्ण एक घंटे डेढ़ घंटे से बैठ के एक दूसरे को सुन रहे हैं और उन सब का इनकरेजमेंट हौसला अफजाही कर रहे हैं, तो ये बहुत बड़ी चीज़ होती है कि ये कभी बोलने के बाद अपना भी छोड़ के जा सकता था, मेरा काम हो गया, नहीं दूसरे को सुनना भी चाहते हैं, उसे अप्रिशिएट भी करना चाहते हैं, तो ये ह्यूमैनिटी का बहुत बड़ा निदर्शन है, बहुत बड़ा सिंबल है। तो इसी तरीके से हर इंसान को कवि होना चाहिए कि वो और दूसरे इंसान को वो सुन सके। तो धन्यवाद, और केले भाव संवाद की तरफ से आप सब लोगों को नमस्कार। थैंक यू सर। थैंक यू, आपसे मिले बहुत बहुत खुशी हुई। आपका धन्यवाद गेलफ का, और गेलफ की पूरी टीम का धन्यवाद। थैंक यू सो मच सर। थैंक यू। अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते, सत श्री अकाल, गुड इवनिंग दोस्तों। मैं बड़ा ही मशहूर हूँ KLF कालिंगा लिटरेरी फेस्टिवल वालों का, जिन्होंने आज स्पेशली
एक लाइव सेशन किया कश्मीर सेशन, तो ये नतीजा था उन ताल्लुकात उन रिश्तों का जो कलिंगा लिटरेरी फेस्टिवल 2021 यानी 2021 का जो आठवां एडिशन था कलिंगा लिटरेरी फेस्टिवल का, उस में कश्मीर खिते से ताल्लुक़ रखने वाले, जम्मू एंड कश्मीर की यूनियन टेरिटरी से ताल्लुक़ रखने वाले नौ राइटर्स और पोइट्स ने हिस्सा लिया था बतौर ख़ास। पहली बार जे एंड के जो मंदोबीन थे, जो जे एंड के राइटर्स थे, नुमाइंदा राइटर्स और शोरा, उन्होंने उसमें शिरकत की, उन्हें दावत मिली थी, मिशन यूथ कश्मीर ने उनको भेजा था। तो वहाँ पर जो तजुर्बात हुए, वहाँ पर जो नज़दीकी और रिश्ते बने उड़ीसा वालों से या हिंदुस्तान के मुख्तलिफ कोनों से आए हुए शोरा, उदबा, राइटर्स, फिल्म मेकर्स, कमेंटेटर्स, हॉकी प्लेयर्स और डांसर्स या आर्टिस्ट्स, उनके साथ जो रिश्ता बना, तो उसके तनाजुर में आज का ये स्पेशल सेशन हुआ। तो लेकिन जिस इलाके में उस वक्त बैठा था डलगेट एरिया में, वहाँ इंटरनेट कुछ ठीक से नहीं चल रहा था, कुछ दुश्वारियाँ आ रही थी, टेक्निकल फॉल्ट आ रहा था बार बार। तो मैं आधे घंटे तक सेशन के साथ जुड़ने की कोशिश करते रहा लेकिन मैं जुड़ नहीं पाया। तो मैं माजरत चाहता हूँ, मैं क्षमा चाहता हूँ उन व्यूवर्स से जिन्होंने पहले हमारे पोस्टर्स को देखा था, मेरा उसमें फ़ोटो देखा था, मेरा नाम देखा था, हालांकि उस सेशन को मुझे ही प्रेजाइड करना था, सदारत उसकी। तो फिर मैंने ऐसे मैं देख रहा था वो प्रोग्राम लेकिन जुड़ नहीं पाया खुद, तो मैं उसमें शामिल रहा। तो मुझे बहुत अच्छा लगा, मैं बिल्कुल आई एम हाईली थैंकफुल टू द अथॉरिटीज़ ऑफ KLF कलिंगा लिटरेरी फेस्टिवल, जिसमें हमारे प्रोफेसर साहब थे और रंजन सर साहब जो उसके बैक में थे और बाकी सभी जो जोमा उसके हैं, उसके कारकुन हैं, उनका मैं बड़ा मशकूर हूं और अपने उन युवा आवाज़ों का भी मैं बड़ा शुक्रगुजार हूं जो मेरे साथ मेरे कहने पर इसके साथ जुड़े थे, चाहे वो निसार आज़म की सूरत में रियाज रब्बानी थे, मैसर नाशाद थे, मसरूर मुजफ़र थे, तनवीर कश्मीरी थे और एक हमारी हमशेरा भी उसमें जुड़ी थी। उन सब का मैं तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ, फ़र्दन फ़र्द उनका शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ जिन्होंने बड़े अच्छे भले अंदाज़ में पेश किया कि मिस्टिसिज्म क्या होता है और कश्मीरी सूफीज़म, जिसे हम कश्मीरियत का नाम भी देते हैं, यहाँ की रिशियत और यहाँ का मिला जुला कल्चर जो है वो किस तरह हमारी पोइट्री में तब भी रक्स गुना था और अब भी है और कल भी रहेगा। मैं एक बार फिर आपका शुक्रगुजार हूँ, तो मेरा ये तासुर उसमें ऐड हो जाएगा ज़रूर। तो मैं ये समझा कि टेक्निकल फॉल्ट की वजह से मैं अगरचि बराह रास्त जुड़ न सका लेकिन फिर भी मैं अपने आप को उस इवेंट से अलग न कर सका, बल्कि रूहानी तौर मैं उसके साथ जुड़ा था। तो इंशाल्लाह जो आइंदा सेशन होगा उसमें मैं फिज़िकली भी जुड़ जाऊंगा, उस वक्त कोई दिक्कत नहीं होगी। तो फ़िलहाल मेरी तरफ से एक बार फिर KLF वाले भी और उसमें शिरकत आज के सेशन में शिरकत करने वाले कश्मीर के कश्मीरी ज़ुबान के नुमाइंदा नौजवान आवाज़ें भी मेरा शुक्रिया भी कबूल करें और मेरी तरफ से मुबारकबाद भी कबूल करें। बहुत बहुत शुक्रिया। मैं एक शेर के साथ अपनी गुजारिशात को यहीं पर समेट लूँगा। यह है अपना अपना हौसला, ये तो अपनी अपनी उड़ान है, कोई उड़ गया है बाम तक, कोई कहकशां से गुजर गया। थैंक यू वेरी मच।